सो हेलो गाइस, नमस्कार, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग, अनदर ब्लॉग। तो गाइस आज हम जा रहे हैं थोले देखने। थोले मंडाण कई कई जगह कई कई नाम से पुकारा जाता है। में देखा जाए तो इसमें हमारे गांव के देवता, कुल देवता नाचते हैं और ये कल्लू है हमारे गांव का। आज ये साथ में जा रहा है। थोड़ा नीचे गांव में है। आज हम आपको अपना गांव भी दिखा देंगे और नीचे जाएंगे हम गांव में। यहाँ से सड़क से नीचे रास्ता जाता है और आज मैंने थोड़ा लुक भी चेंज कर दिया है अपना। ठीक है गाइस, तो मिलते हैं नीचे और दिखाते हैं आपको थोले मंडाण और अपना गांव भी दिखाते हैं आज आपको कैसा है हमारा छोटा सा गांव। ग्वाड़ ग्राम ग्वाड़ है हमारे गांव का नाम, और जो कि प्रताप नगर ब्लॉक में आता है, पट्टी रैका। ठीक है, तो गाइस मिलते हैं आपको थोड़ा देर बाद नीचे। जैसे ही हम पहुंचते हैं वहाँ पे आपको दिखाया जाएगा। ओके, मिलते हैं गाइस। तो गाइस आ चुके हैं हम नीचे अपने दोस्त के घर पे। अभी खड़ा हूँ। वहाँ पीछे से दो रास्ते निकलते हैं, एक सीधा जाता है, एक नीचे आता है। और ये मेरे दोस्त का घर है, आदर सिंह रावत का। आज खुशी थोड़ा ज़्यादा है, थोड़ा गांव में भी घूमने जा रहे हैं काफ़ी टाइम से और थोड़ा लुक भी चेंज कर लिया है। तो खुशी और कॉन्फिडेंस थोड़ा ज़्यादा है। और ये मेरे दूसरे दोस्त का घर है। 5 दोस्त हैं हम गांव में, तो ये दूसरे नंबर वाले का घर है, विकास सिंह रावत। इनकी भैंस वहाँ पे खड़ी है। अभी घर पे कोई नहीं होगा क्योंकि अभी सारे लोग मंडाण देखने हैं, थोड़े देखने। सब लोग थोड़े में जा रखे होंगे। वैसे भी घर कोई नहीं रहता है आजकल, बस हम लोगों के माँ जी पिताजी रहते हैं बस। और ये विकास भाई लोगों का घर है। ठीक है गाइस, और ये नीचे यहाँ से ऐसा नज़ारा दिखता है हमारे ग्वाड़ का, वो देवी माता का मंदिर है। और ये नीचे यहाँ पे आपको आ रही होगी आवाज़ थोड़े की। तो चलो चलो गाइस, जल्दी जल्दी जाते हैं और जल्दी जल्दी थोड़े देखते हैं। तो गाइस पहुँच चुके हैं थोड़े में और थोड़े हो रहे हैं और अभी आपको दिखाया जाएगा। जनता बहुत कम है हमारे गांव में, जनता बहुत कम है। थोड़ा डर भी लग रहा है, थोड़ा ऐसे एकदम से दिखा नहीं सकते। ना पेड़ा नहीं रही अब। जाना पर्ची जाला तब जब जाल जब हाँ। बस बस बस। गाइस ये बुकना है जो देवता द्वारा दिया जाता है। गाइस ये जो चीज है ये देवता द्वारा दी जाती है प्रसाद के तौर पे, और ये सब लोग ऐसे बांटते हैं। मैंने भागना पता लग गई कसम नहीं कर कुछ ना।